Hello everyone, my name is Mudit Gupta. So this is our next video in which we will discuss about National Infrastructure Pipeline. National Infrastructure Pipeline is basically a consulting group, a task force that was created by Ministry of Finance, Nirmala Sitharaman, to look into the infrastructure sector of India. What exactly is National Infrastructure Pipeline? What are the recommendations? What is the target of India for the next 5 to 6 fiscal years? And where do we see ourselves in terms of infrastructure? Ye sari baatein karenge is video mein, presented by me, Mudit Gupta. Also, apart from this YouTube channel, my courses, full-fledged courses, are also available on Unacademy Plus. Unacademy Plus, it is a live learning platform jahan pe we stream live classes, and you'll get access to all the classes on an Academy Plus. For this, you'll have to subscribe to an Academy Plus using my referral code Mudit Gupta. Agar aap ye referral code use kar rahe hain, you'll get a 10% discount on an Academy Plus. Mere kafi sare courses yahan pe start hone wale hain. CSAT, International Relations, Bear Act Analysis of Indian Constitution, Current Affairs Roundup including Government Schemes, Budget Economic Survey India Yearbook, Full-Fledged Indian Economy pe course, Saath ke saath previous year questions pe course aur prelims ke liye kafi sare revision courses. All these courses are lined up on Unacademy Plus, which is a live learning platform. Also, you can join my Telegram channel t.me/MudutGupta, and don't forget to visit my website mudut.com. National Infrastructure Pipeline. Kya hai exactly ye project? As far as the National Infrastructure Pipeline is concerned, it is basically a task force created by Ministry of Finance under Department of Economic Affairs. आपको पता होगा कि Ministry of Finance के अंदर 5 departments आते हैं. उन 5 departments में से एक department है Department of Economic Affairs. इस department के अंदर ये National Infrastructure Pipeline बनाया गया है. क्यों बनाया गया है? क्योंकि इंडिया का एक target है. क्या target है? That we need to become a 5 trillion economy by 2024. Humne apne aapko ek target diya hai. Now obviously you know ki agar humare ko apna GDP jo hai, gross domestic product, wo 5 trillion karna hai. For that we require growth in all the sectors. We require growth. Growth as in electricity, cement, steel, fertilizer, petroleum products, natural gas. इसके अलावा जो core sectors हैं, including iron ore and all, services sector, सब जगह हमारे को growth चाहिए. सब जगह हमारे को चाहिए कि कुछ ना कुछ पैसा generate हो, income generate हो, final goods and services generate हो, क्योंकि GDP क्या होता है? Final value of all the goods and services. तो हम ये चाहते हैं कि हमारी economy में 2024 तक 5 trillion dollar के goods and services produce हो. उसके लिए हमारे को क्या करना पड़ेगा? डिमांड क्रिएट करनी पड़ेगी. फॉर एग्जांपल, अगर आज आप एक गाड़ी चलाते हैं, आपकी इनकम इतनी बढ़ जाए कि आप 2 गाड़ियां अफोर्ड कर सकें, या फिर आपकी जॉब में आज आपको मिलते हैं लेट अस से 50,000. सरकार इतनी अपॉर्चुनिटी क्रिएट करना चाहती है कि आपकी सैलरी इंक्रीज हो टू लेट अस से 70,000, 80,000, लाइक दैट. सैलरी आपकी इंक्रीज होगी तो आप ज्यादा चीजें डिमांड करोगे. कि फॉर एग्जांपल, अगर आप पहले एक क्रेडिट कार्ड यूज करते थे तो अब आप 2 क्रेडिट कार्ड यूज करोगे. अगर आपके पास पहले डीमैट अकाउंट नहीं था, अब आप सोचते हो कि मेरे पास एडिशनल इनकम है तो मैं एक डीमैट अकाउंट भी खोल लेता हूं, फाइनेंशियल सर्विसेज. अब क्योंकि आपकी इनकम ज्यादा हो रही है तो आप टूरिज्म के लिए भी जाओगे, आप अलग अलग सिक्योरिटी सर्विसेज भी यूज करोगे, आप अलग अलग गुड्स भी यूज करोगे. That will increase the demand. Government का ये कहना है कि अगर हम infrastructure promote करते हैं, infrastructure मतलब कि school बनवाना, bridges बनवाना, roads बनवाना, airports बनवाना, inland waterways बनवाना, if we promote all these things, then employment will increase. अगर ये सब हम करते हैं तो job creation होगा, employment बढ़ेगी. Employment बढ़ेगी, लोगों के हाथ में salary आएगी. सैलरी आएगी तो खर्चे ज्यादा होंगे, एक्सपेंडिचर बढ़ेगा. एक्सपेंडिचर मतलब बेसिकली डिमांड बढ़ेगी. डिमांड बढ़ेगी
तो ऑब्वियसली हमने देखा भी, अगर डिमांड बढ़ रही है तो अल्टीमेटली आपका जीडीपी इंक्रीज होगा। कि डिमांड बढ़ रही है तो अब आप पहले लेट अस से आप 21 इंचेस का टीवी यूज करते थे, अब आप 50 इंचेस वाला टीवी चाहते हो। पहले आपके घर में होम थिएटर नहीं था, अब आप चाहते हो कि होम थिएटर भी हो, क्योंकि मेरी नई जॉब लगी है, गवर्नमेंट ने मेरे को अपने एक प्रोजेक्ट में जॉब दे दी, या जो स्टील सीमेंट फैक्ट्री है या सर्विसेज की फैक्ट्री है या सिक्योरिटी सर्विसेज हैं या फाइनेंशियल सर्विसेज हैं, वहां पर मेरी जॉब लगी है। सो आई जस्ट वॉन्ट समथिंग न्यू। कि पहले अगर आप एक स्कूटी चलाते थे तो अब आप बुलेट बाइक खरीदोगे। उस तरीके से एक चेंज शुरू करना चाहती है सरकार बाय मीन्स ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स। कि अगर सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के रिलेटेड से स्टील खरीदा टाटा स्टील से, तो वहां पे आपकी इंजीनियरिंग की नौकरी लगी, क्योंकि टाटा स्टील भी जो प्रोडक्शन है वो एक्सपैंड करेगा। टाटा स्टील प्रोडक्शन एक्सपैंड कर रहा है तो वहां पे उसे इलेक्ट्रिसिटी ज्यादा चाहिए, तो मतलब कि इलेक्ट्रिसिटी कंपनी से बिजली ज्यादा खरीदेंगे। अब क्योंकि बिजली ज्यादा खरीद रहे हैं तो बिजली के दफ्तर में अकाउंटेंट्स भी ज्यादा चाहिए, चार्टर्ड अकाउंटेंट भी ज्यादा चाहिए, उनका काम बढ़ रहा है तो उन्हें इंजीनियर्स भी ज्यादा चाहिए और साथ के साथ उन्हें लीगल प्रोफेशनल्स भी ज्यादा चाहिए, राइट? तो एक चेन स्टार्ट होगी। कैसे? इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को प्रमोट करके। सरकार का यह मानना है कि अगर हमारे को 5 ट्रिलियन तक पहुंचना है, अगर हमारे को डिमांड इंक्रीज करनी है, अगर हमारे को जीडीपी इंक्रीज करना है, देन इंफ्रास्ट्रक्चर इज द की। और यह बिल्कुल सही बात है, राइट? तो यहां पे गवर्नमेंट ने बोला कि हमारे को 2024 तक 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनना है। फॉर दैट वी नीड टू स्पेंड $1.4 trillion ऑन इंफ्रास्ट्रक्चर। हमारे को इंफ्रास्ट्रक्चर पे $1.4 trillion स्पेंड करने हैं, विच इज अप्रोक्सीमेटली 100 लाख करोड़ रुपीज। तो आप ये देखिए, जो फिगर आया 100 लाख करोड़ का, ये कहां से आया? गवर्नमेंट ने बैक एंड पे कैलकुलेशन करी। क्या कैलकुलेशन? कि अगर हमारे को $5 trillion की इकोनॉमी बनना है 2024 तक, तो 2024 तक इंफ्रास्ट्रक्चर पे हमारे को 100 लाख करोड़ रुपीज खर्च करने हैं। ये गवर्नमेंट का टारगेट है, राइट? सो नाउ इसके साथ साथ गवर्नमेंट ने एक नंबर और प्रेजेंट करा। क्या? कि 2008 से 2017 के बीच में इन 10 सालों में जो स्पेंडिंग हुई है वो हुई है $1.1 trillion की। तो अब आपको ये तो सेम है, 1.4 और 1.1 ऑलमोस्ट सेम है, तो फिर हमारी इकोनॉमी 5 ट्रिलियन क्यों नहीं पहुंची? रीजन इज कि ये जो 1.1 ट्रिलियन स्पेंड हुआ है, दैट वॉज स्पेंड इन 10 ईयर्स। नाउ वी हैव टू स्पेंड द सेम अमाउंट इन 5 to 6 ईयर्स। मतलब कि हमारे को अपनी जो इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट है उसे डबल करना है। वी नीड टू डबल आवर इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट, वी नीड टू डबल आवर इन्वेस्टमेंट इन द इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर। सो फिस्कल ईयर 2020 से लेके फिस्कल ईयर 2025 तक, इन 6 सालों में गवर्नमेंट का टारगेट है टू स्पेंड 100 लाख करोड़ ओवर इंफ्रास्ट्रक्चर, सो दैट वी कैन अचीव दिस टारगेट ऑफ 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बाय 2024। क्योंकि इसी स्पेंडिंग से चेन क्रिएट होगी। कि सरकार ने बनाई रोड, रोड में लगा सीमेंट, सीमेंट वाले ने खरीदी बिजली, बिजली के दफ्तर में चाहिए अकाउंटेंट्स, इंजीनियर्स, बैकएंड पे जो टर्बाइन रोटेट हो रही है उसके लिए अलग इंजीनियर्स चाहिए। तो ये चेन सेट होगी पूरी। कि पहले अगर मान लीजिए एक बैग बिक रहा था सीमेंट का, अब 4 बैग बिक रहे हैं क्योंकि सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट कर दी, तो उस तरीके से एक चेन इफेक्ट शुरू हो जाएगा। तो हम ये करना चाहते हैं, ये हमारा ऑब्जेक्टिव है, और इस ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए हमने बनाई नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन, जो एक टास्क फोर्स है अंडर डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स। अब इसमें जो इसके चेयरमैन है वो है सेक्रेटरी डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स। इसके अलावा इसी में नीति आयोग के CEO मेंबर हैं, सेक्रेटरी डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर वो भी मेंबर हैं, दूसरी कंसर्न मिनिस्ट्रीज के जो सेक्रेटरीज हैं वो भी इसका पार्ट है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको रोड्स क्रिएट करनी है तो मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज में जो सेक्रेटरी होंगे वो, अगर आपको एयरपोर्ट क्रिएट करना है तो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन, अगर आपको रेलवे ट्रैक्स ले डाउन करने हैं तो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज में जो कंसर्न सेक्रेटरीज होंगे वो भी इसका पार्ट होंगे, अगर आपको स्कूल बनाने हैं तो जो मिनिस्ट्री ऑफ HRD में कंसर्न सेक्रेटरी होंगे वो। इसके अलावा डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के एडिशनल सेक्रेटरी और जॉइंट सेक्रेटरी, ये भी इसका पार्ट है। तो ये है इस पर्टिकुलर नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन का कॉम्पोजिशन, राइट?
तो हमने देख लिया क्या ऑब्जेक्टिव है, कैसे अचीव करने की कोशिश की जा रही है। अब है कि इस पर्टिकुलर टास्क फोर्स ने, नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन ने, सरकार को क्या रिकमेंडेशंस दिए। सबसे पहले यहां पे दो तरीके के इंफ्रास्ट्रक्चर जो है टारगेट किए जाएंगे, वन इज द सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर एंड वन इज द इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर। इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर सच एज रोड्स, थर्मल पावर प्लांट्स, सच एज रेलवेज, सच एज इंडस्ट्रीज, रिफाइनरीज, इस तरीके के जो इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर हैं, पोर्ट्स, सी पोर्ट्स वगैरह, ये चीजें टारगेट की जाएंगी इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर में फॉर इकोनॉमिक ग्रोथ, इकोनॉमिक एडवांसमेंट के लिए। लेकिन सरकार ने बोला दैट वी बिलीव इन इंक्लूसिव डेवलपमेंट, बिकॉज वी बिलीव इन इंक्लूसिव डेवलपमेंट अंडर दिस इंफ्रास्ट्रक्चर ओनली वी नीड टू डेवलप सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर एज वेल, सच एज प्राइमरी स्कूल, सेकेंडरी स्कूल एंड हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, हेल्थ केयर सेंटर्स, ऑल दीज थिंग्स रिलेटेड टू सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर दे विल ऑल्सो बी एस्टैब्लिश्ड। तो मतलब कि सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर और इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर दोनों पे ही हम इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में फोकस करेंगे। राइट नाउ इन दिस पर्टिकुलर टारगेट ऑफ स्पेंडिंग अप्रोक्सीमेटली $1.4 trillion, हु विल बी स्पेंडिंग मनी। सरकार ने पूछा कि ठीक है, हमने 100 लाख करोड़ रुपए, 100 लाख करोड़ रुपीज आर टू बी स्पेंट, लेकिन ये स्पेंड कौन करेगा। तो नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन की जो टास्क फोर्स बनी, उन्होंने बोला कि ये जो एक्सपेंडिचर है ये 3 हिस्सों में डिवाइड होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट एंड प्राइवेट सेक्टर। इस पूरे का 39% विल बी स्पेंड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट, इस पूरे का 39% विल बी स्पेंड बाय स्टेट गवर्नमेंट, और इस पूरे का 22% विल बी स्पेंड बाय द प्राइवेट सेक्टर, कि जो अलग अलग प्राइवेट इंफ्रास्ट्रक्चर फर्म्स हैं वो बचा हुआ 22% यहां पे स्पेंड करेंगी। तो अगर आप यहां पे ध्यान से देखो, आउट ऑफ द टोटल स्पेंडिंग ये जो 78% है दैट इज बीइंग डन बाय द स्टेट, स्टेट एज इन गवर्नमेंट, गवर्नमेंट एज इन द स्टेट गवर्नमेंट एज वेल एज द सेंट्रल गवर्नमेंट। ये जो 78% स्पेंडिंग है ये गवर्नमेंट स्पेंडिंग है, चाहे केंद्र की सरकार हो चाहे राज्य की सरकार हो, बी इट द यूनियन गवर्नमेंट और द स्टेट गवर्नमेंट, दे विल बी स्पेंडिंग 78% आउट ऑफ द टोटल एक्सपेंडिचर, एंड ओनली 22% विल बी स्पेंट बाय द प्राइवेट सेक्टर। फ्रॉम द मेंस पर्सपेक्टिव, जीएस मेंस पेपर 3, दिस इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। अगर आपसे पूछा जाता है कि सरकार एम्प्लॉयमेंट को, इन्वेस्टमेंट को रिवाइव करने के लिए क्या कर रही है, तो आप कहेंगे देखिए कि हमारे देश में जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें जो इन्वेस्टमेंट हो रही है दैट इज बीइंग लेड बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड स्टेट गवर्नमेंट्स, पब्लिक इन्वेस्टमेंट कहा जाता है इसे। ये जो 78% का फिगर आया है इसे कहा जाता है पब्लिक इन्वेस्टमेंट, क्योंकि ऑब्वियसली सरकार जो है वो पब्लिक का ही पैसा इन्वेस्ट कर रही है, सो दिस इज नोन एज पब्लिक इन्वेस्टमेंट। मतलब कि जो पब्लिक स्पेंडिंग है ये 78% जो पब्लिक इन्वेस्टमेंट है दैट इज मच मोर देन द प्राइवेट स्पेंडिंग। तो बेसिकली गवर्नमेंट इज नॉट वेटिंग फॉर द प्राइवेट सेक्टर टू कम अप। मतलब कि गवर्नमेंट यूजुअली क्या होता है, कई इकोनॉमीज में ऐसा होता है कि सरकार कहती है कि हम क्यों स्पेंड करें, प्राइवेट सेक्टर खुद स्पेंड करेगा। हमारी सरकार ने कहा वी विल नॉट वेट फॉर द प्राइवेट सेक्टर, हम खुद ही स्पेंड करेंगे। तो पब्लिक स्पेंडिंग जो है यहां पे वो कहीं ज्यादा है एज कंपेयर टू द प्राइवेट स्पेंडिंग। दिस इज अ वेरी पॉजिटिव पॉइंट फ्रॉम द इकोनॉमी पॉइंट ऑफ व्यू। तो मेंस में आप ये लिखोगे कि जो टैक्स पेयर्स का पैसा है सरकार उसे इफेक्टिवली इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट कर रही है, एंड पब्लिक स्पेंडिंग इज मच मोर एज कंपेयर टू द प्राइवेट स्पेंडिंग। तो अब सवाल उठता है कि इसका फायदा क्या है। फायदा हम ऑलरेडी देख चुके हैं, जॉब क्रिएशन होगा, चेन सेटअप होगी, डिमांड क्रिएट होगी, जीडीपी बढ़ेगा। साथ के साथ जो सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट हो रहा है, हमने देखा कि दोनों तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर होगा,
सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर भी और इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर भी। तो जो सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट हो रहा है उससे हम प्रमोट करेंगे इंक्लूसिव डेवलपमेंट, और जो ओवरऑल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है पोर्ट्स, रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट्स, रोड्स, पावर प्लांट्स एक्सेट्रा, उससे क्वालिटी एंड स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ इंप्रूव होगा। कैसे? फॉर एग्जाम्पल, अगर हम थर्मल पावर प्लांट्स बना रहे हैं या अगर हम एटॉमिक पावर प्लांट्स बना रहे हैं तो उससे फायदा क्या होगा? 24 घंटे बिजली आएगी, बिजली आएगी तो डिजिटल इंडिया प्रमोट होगा क्योंकि इंटरनेट चलता रहेगा, डिजिटल इंडिया प्रमोट होगा, ई डिलीवरी ऑफ सर्विसेज होगा, लोग जो है अनअकैडमी जैसे प्लेटफॉर्म से ज्यादा सीखेंगे, लोग जो है स्विगी जोमैटो जैसे प्लेटफॉर्म से ज्यादा ऑर्डर करेंगे क्योंकि नेट होगा, अवेयरनेस होगी, और साथ के साथ हेल्थ फैसिलिटीज जो हैं जो इंटरनेट पर अवेलेबल हैं यू कैन अवेल दैट, इसके साथ साथ नेट बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग, ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं, ऑनलाइन वीडियोस, और साथ के साथ एंटरटेनमेंट जो आजकल इतना ज़्यादा इवॉल्व हो रहा है, साथ के साथ क्योंकि इनकम बढ़ेगी तो आप हेल्थ केयर पर बेटर स्पेंड कर पाओगे, न्यूट्रिशन पर बेटर स्पेंड कर पाओगे, इसके साथ व्हीकल्स, ऑटोमोबाइल ग्रोथ, एक पूरी चेन सेटअप हो जाएगी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट से, राइट? तो जैसे जैसे इनकम ऑफ लेवल बढ़ेगा, अवेयरनेस बढ़ेगी, एडुकेशन बढ़ेगी, इंफ्रास्ट्रक्चर का एक्सेस बढ़ेगा, तो उस तरीके से क्वालिटी और स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ जो है वो भी इंक्रीज होगा उतना ही। राइट नाउ, साथ के साथ सरकार ने यह बोला कि जो नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन है इनको एक पावर दी जाएगी। कैसी पावर? टू रिव्यू द प्रोजेक्ट्स रेगुलरली फॉर द टाइमली इंप्लीमेंटेशन, कि जो प्रोजेक्ट्स हम सैंक्शन कर रहे हैं, जो प्रोजेक्ट स्टार्ट हो रहे हैं, क्या वो टाइम पे खत्म हो रहे हैं या नहीं हो रहे, नहीं हो रहे तो क्यों नहीं हो रहे, क्या रीजन है, क्या हम ठीक कर सकते हैं, ऑल दैट रिव्यू रिगार्डिंग द टाइमली इंप्लीमेंटेशन दैट विल बी डन बाय नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन। इसके अलावा नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन को पावर दी जाएगी टू एड मोर प्रोजेक्ट्स या फिर टू रिमूव प्रोजेक्ट्स फ्रॉम द लिस्ट। बेसिकली गवर्नमेंट ने क्या करा, 100 लाख करोड़ रुपीज की, बेसिकली टू बी प्रिसाइज 102 लाख करोड़ रुपीज के प्रोजेक्ट फाइनलाइज करें कि ये प्रोजेक्ट है, ये प्रोजेक्ट है, ये प्रोजेक्ट है, ये प्रोजेक्ट है, ये प्रोजेक्ट है। उन्होंने एक लिस्ट बना ली कि 102 लाख करोड़ रुपीज के ये प्रोजेक्ट हमारे को इंप्लीमेंट करने हैं बाय 2024, मतलब कि फिस्कल 25 तक। तो इसमें और कौन से प्रोजेक्ट ऐड होने हैं या कौन सा डिलीट करना है, कौन सा रिमूव करना है, कौन सा स्क्रैप करना है, दैट विल डिपेंड अपॉन नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन। ये पावर टू ऐड एंड स्क्रैप द प्रोजेक्ट्स ये दे दी गई है नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन को। तो ये जो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के अंडर ये बॉडी बनाई गई है, ये टास्क फोर्स बनाया गया है, इनके पास रिव्यू की पावर और लिस्ट को मॉडिफाई करने की पावर है। जो लिस्ट को मॉडिफाई करना है उसकी भी पावर इन्हें दी गई है। साथ के साथ अभी क्या है कि गवर्नमेंट ने 102 लाख करोड़ रुपीज के प्रोजेक्ट्स फाइनलाइज करे हैं। जैसा कि हमने देखा कि हमारे को 2024 तक 100 लाख करोड़ रुपीज स्पेंड करने हैं, तो 2024 तक के लिए गवर्नमेंट ने 102 लाख करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट फाइनलाइज कर लिए हैं। गवर्नमेंट ने कहा है कि इसमें कुछ प्रोजेक्ट्स और ऐड हो सकते हैं आने वाले टाइम में। राइट नाउ दिस ग्राफ शोज कि कौन से मेजर सेक्टर्स हम टारगेट कर रहे हैं और किसको कितना एलोकेशन दिया गया है। ये सारे के सारे जो आप नंबर्स देख रहे हैं, दीज आर एक्सपेंडिचर इन लाख करोड़ रुपीस, इन लाख करोड़, राइट? तो सबसे ज्यादा जो एलोकेशन किया गया है वो किया गया है एनर्जी सेक्टर को, सबसे ज्यादा, और इसमें भी सबसे ज्यादा किया गया है थर्मल पावर को, थर्मल पावर के साथ साथ एटॉमिक पावर और पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस, इन पे भी यहां पे फोकस किया जाएगा। अपार्ट फ्रॉम दीज थ्री, रिन्यूएबल एनर्जी को भी कुछ एलोकेशन दिया गया है। क्या एलोकेशन दिया गया आपको नंबर याद नहीं करना, बस आपको यह ध्यान रखना है कि जो एनर्जी सेक्टर में एलोकेशन हुआ है वो इन चार मेजर एरियाज में हुआ है, रिन्यूएबल एनर्जी, एटॉमिक एनर्जी, थर्मल पावर एंड पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस। इन चार एरियाज में एनर्जी सेक्टर में मेजर एलोकेशन किया गया है। उसके बाद 19.63 लाख करोड़ रुपीज, 19 लाख करोड़ रुपए रोड्स को दिए गए हैं और 13 लाख करोड़ रुपए रेलवेज को दिए गए हैं।
तो बेसिकली सबसे ज्यादा एनर्जी को सेकंड नंबर पर रोड्स को, उसके बाद रेलवेज, एयरपोर्ट्स को 1.43 लाख करोड़ रुपीस दिए गए हैं। तो क्लियरली यहां पे गवर्नमेंट का जो फोकस है वो रोडवेज और रेलवेज को डेवलप करने में ज्यादा है, एयरपोर्ट्स पे कम है थोड़ा फोकस। और जो सी पोर्ट्स हैं, समंदर के पोर्ट्स, उनको 1 लाख करोड़ रुपए यहां पे दिया जाएगा। तो क्लियरली यहां पे हमारे को दिख रहा है कि गवर्नमेंट अभी जो है मेजर तरीके से रोडवेज और रेलवेज को प्रमोट करना चाहती है। इन दोनों को मिला के अप्रोक्सीमेटली 33 लाख करोड़ रुपीज एलोकेट किए गए हैं फॉर रोडवेज एंड रेलवेज अलोन, 33 लाख करोड़ रुपीज। इसके अलावा अर्बन डेवलपमेंट, इसको दिए गए हैं 16.29 लाख करोड़ रुपीस। इसमें आएगा स्मार्ट सिटीज, इसमें आएगा अमरूत, इसमें आपका आएगा प्रधानमंत्री आवास योजना, अफोर्डेबल हाउसिंग, साथ के साथ जल जीवन मिशन। इन मेजर प्रोग्राम्स और स्कीम्स को इस अर्बन डेवलपमेंट के कंपोनेंट के अंडर 16 लाख करोड़ रुपीस दिए गए हैं, थर्ड हाईएस्ट आफ्टर एनर्जी एंड रोड्स। एनर्जी और रोड के बाद अर्बन डेवलपमेंट को थर्ड हाईएस्ट दिया गया है। फिर आता टेलीकॉम, 3.2 लाख करोड़ रुपीस, इरिगेशन 7.72 और रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर 7.72। तो यहां पे आप ये देखिए कि इरिगेशन और रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर को सेम एलोकेशन दिया गया है। एग्रीकल्चर एंड फूड प्रोसेसिंग सबसे कम 60,000 करोड़ रुपीस, ये जो 0.6 लिखा है इट मीन 60,000, क्योंकि ये फिगर्स हैं लाख करोड़ में, तो इट मीन 60,000 करोड़ सबसे कम। और उसमें भी फूड प्रोसेसिंग को सिर्फ 1,000 करोड़ रुपीस दिया गया, 60,000 में से सिर्फ 1,000 करोड़ रुपए दिया गया है फूड प्रोसेसिंग को। फिर आता है सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर में सबसे ज्यादा जो एलोकेशन दिया गया है वो दिया गया है हायर एजुकेशन को, हायर एजुकेशन समवेयर अराउंड 1.18 लाख करोड़ रुपीस। इसके साथ साथ स्कूल एजुकेशन, हेल्थ केयर, हेल्थ केयर को दिया गया 1.68 लाख, टूरिज्म एंड स्पोर्ट्स। ये है सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर, जो मैंने आपको बताया कि इंक्लूसिवनेस के लिए, इंक्लूसिव डेवलपमेंट को प्रमोट करने के लिए ये है सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर, हायर एजुकेशन, स्कूल एजुकेशन, हेल्थ, टूरिज्म, स्पोर्ट्स। और लास्ट है इंडस्ट्री, जिसको दिया गया है अप्रोक्सीमेटली 3.07 लाख करोड़ रुपीस। अगर हम इन सारे फिगर्स को ऐड करें तो टोटल आता है 102 लाख करोड़ रुपीस। यह आपको ध्यान रखना है कि किसका सबसे ज्यादा है, किसका सबसे कम है, सेकंड पे कौन है, थर्ड पे कौन है, ये मेन आंसर राइटिंग और एसए में काफी ज्यादा काम आएगा। अब आती है एक और बात फाइनेंस से रिलेटेड। इफ यू टॉक अबाउट एक्सपेंडिचर, तो एक्सपेंडिचर होता है दो तरीके का, एक होता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और एक होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है बेसिकली आपका शॉर्ट टर्म खर्चा, एज इन सैलरीज, सब्सिडीज एटसेट्रा। कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है बेसिकली इन्वेस्टमेंट या फिर लॉन्ग टर्म। ये जो कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है, लॉन्ग टर्म एक्सपेंडिचर, इन्वेस्टमेंट, फैक्ट्री लगाना, बिल्डिंग बनाना, ब्रिज बनाना, ये एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता है, ये रियल एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता है। क्योंकि अगर आप सब्सिडी वगैरह दे रहे हो तो इतनी ज्यादा जॉब वगैरह नहीं क्रिएट हो रही, लेकिन अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, फैक्ट्री लगा दी, 1,000 वर्कर्स काम, तो वहां पे क्या है, 1,000 वर्कर काम कर रहे हैं, उनको जॉब मिलेगी, सैलरी मिलेगी, वो खर्चे करेंगे, इकोनॉमी ग्रो होगी। तो ये जो कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है ये काफी इंपॉर्टेंट होता है हमारे ग्रोथ के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये जो 102 लाख करोड़ रुपीस खर्च करे जाएंगे, 102 लाख करोड़ रुपीस जो खर्च करे जाएंगे, ये खर्च करे जाएंगे कैपिटल एक्सपेंडिचर में, इसको कहा जाएगा कैपिटल एक्सपेंडिचर। ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर नहीं है, यह है 102 लाख करोड़ रुपए का कैपिटल एक्सपेंडिचर
that will be done between fiscal year 20 to fiscal year 25. Right, तो इस वीडियो में इतना ही. आई होप आपको ये समझ आया होगा. ऑल्सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू अन अकेडमी प्लस यूजिंग माई रेफरल कोड मुदित गुप्ता फॉर 10% डिस्काउंट.